भाई हाँ। तुम्हें पता है मेरे पास ना इतना पैसा है, मैं अलमारी खोलता हूँ ना तो नोटों की गड्डी पैरों में गिर जाती है। और मैं तो रात को सोता भी नोटों पर हूँ, खाता सोने की कटोरी में हूँ, 4 BMW है मेरे पास। ले भाई यार मैं लेट हो रहा हूँ, अभी मैं चलता हूँ, बाकी की कल फेंकूंगा, ठीक है? चल ठीक है। अरे यार ये तो बहुत पैसे वाला लग रहा है। पैसा कैसे कमाया बंदे ने? ये तो अलमारी खोलो तो कपड़े भी नहीं गिरे।